بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين سيد الأولين وسيد الآخرين سيد الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا الممجد وبشيرنا المسدد محمود الأحمد أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله نورٌ من نور الله نورٌ من نور الله نورٌ من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا مولانا محمد وأزواج سيدنا مولانا محمد وذرية سيدنا مولانا محمد وأمة سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليهم. قال الله تعالى في القرآن المجيد فرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. قال الله تعالى في المقام الآخر رب نغفر لوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب تمام تعریفیں اس عہد و وحد کے لیے جو مالک کائنات خالق ارض و سماوات ہے, جو عہد ہے وحد ہے صمد ہے, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, جو سمیع ہے بصیر ہے علیم ہے حکیم ہے مرید ہے قدیر ہے وحید ہے رشید ہے ذل جلال والاکرام رب العالمین. بھائی یہ نہیں, یہ اس کی ضرورت نہیں, میں ڈسٹرب ہوں. تمام تعریفیں اس ہستی کامل کے نام جن کا نام نامی اسم گرامی محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ حبیب کبریا نیر بطحا تاجدار انبیاء شاہد ما تغا رازدار ما اوہا صاحب علم نشرا معصوم آمنہ مخدوم ہر دو جہاں مطلوب کائنات مقصود کائنات جان کائنات اذن کائنات وجہ تخلیق کائنات فخر آدم و بنی آدم کمر بنی ہاشم. کہ حضور محبتوں کے چراغ جلانے کے بعد موزیا کیرو والا میں آج حاضری کا شرف ملا ہے. آیا تو میں ایک دو مرتبہ پہلے بھی ہوں. ہمارے انتہائی عزیز دوست غزنفر صاحب اس دنیا سے چلے گئے تو میں اپنی مجبوریوں کی وجہ سے آ نہیں سکا. انہوں نے کہا چیلم کا ختم ہے, میں یہاں فیصلہ آباد آیا, وقت رکھ لیا گیا, میں آ گیا. میں نے قرآن پاک کی آیات بینات پڑھی ہیں, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, ذالک الکتاب لا ریب فیہ. الف لام میم کا ترجمہ تو مجھے نہیں آتا, وہ تو رب رحیم کو آتا ہے, عہد و وحد کو آتا ہے, صمد و لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا کو آتا ہے, یا والضحا کے چہرے والے کو آتا ہے, واللیل کی زلفوں والے کو آتا ہے, ما ازاغ البصر وما طغیٰ کی آنکھوں والے کو آتا ہے.
क्योंकि ये हरूफ मुकत्यात है, जैसे इसकी तावील कर ली जाए अपना अपना ख्याल है। मैं आगे बढ़ता हूँ। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबो, कुरान की तरफ इशारा करके कहा गया कि ये वो किताब है जिसमें शक नहीं है, ऐब नहीं है, रैब नहीं है। और इसका काम क्या है? हुदिल लिल मुत्तकीन। आप सामने आ जाए, हुदिल लिल मुत्तकीन, हदायत देना मुत्तकियों को। या अल्लाह मुत्तकी कौन है? युमिनूना बिल गैब, जिन्होंने उसको देखा हुआ नहीं है उसके ऊपर ईमान लेके आते हैं, उसे आहत हो वह समद लम यल वलम यलद लम यकुल लहू कुफुवन अहद कहते हैं, उसे सलाम। मोमिन, मुहम्मद, अजीज, जब्बार, मुतकब्बिर और रब्बुल आलमीन जल जलाल वल इकराम के नाम से जानते हैं, देखा हुआ नहीं है। युमिनूना बिल गैब, मुत्तकी की, मोमिन की पहली निशानी यह है कि हम देखे खुदा के ऊपर यकीन रखे। कायनात के ताजदार, मदनी मिठन मंठार, साहिबे औलाद, आमिना के लाल व दुहा के चेहरे वाले व लैल की जुल्फों वाले, माजागुल बसर व मा तगा की आंखों वाले, या तो लाह फौकायदीन के हाथों वाले, अलम नशरा के सीने वाले, तुहा की जबी वाले, वल फजर के रुखसार वाले, युहा के लबों वाले, व मा रमाई था इस रमाई था वलाकिन अल्लाह रुमा की शान वाले, व मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयन युहा की जुबान वाले। ने कोहे सिफा के ऊपर खड़े होके इतना ही कहा, कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह फला तफालू, आओ उसकी अहदियत वहदियत समदियत और रबूबियत का इकरार करो और फला पा जाओ। अहले मक्का, अहले कुरैश ने उस वक्त ध्यान नहीं किया, किसने उंगली उठाई शान रिसालत के ऊपर बारे में दुष्नाम किया, खुदा को पसंद नहीं आया। कहा तब्बत यदा अभी लहबिम व तब, टूट जाए अबू लहब तेरे हाथ। तू मेरे महबूब की तरफ इशारा करके कहता है, मुत्तकी की निशानी यह है कि उसने अनदेखे के ऊपर ईमान लेके आया। जनाब अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला को जब दावत इस्लाम हजूर ने दी, उन्होंने ये नहीं पूछा था कि अल्लाह के रसूल मुझे अल्लाह दिखा तो दो। सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने मुतालबा दीद नहीं किया। सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन ने मुतालबा दीद नहीं किया। अली मुर्तजा, शेर खुदा, हैदर करार, असदिल्लाहिल गालिब, इमाम मशारिक वल मगारिब, अली इब्ने अबी तालिब करमल्लाह वजल करीम ने मुतालबा तीद नहीं किया। ये बहुत बड़ी शान है कि मुतालबा तीद ना किया जाए और ईमान कामिल रखा जाए कि वो मौजूद है। युमिनूना बिल गैब वयुकीमून सलाता, दूसरी मुत्तकी और मोमिन की निशानी यह है कि वो नमाज पढ़ता है, नमाज को कायम करता है, उसके सामने रुकाई सुज्जतई कयूदों का कयामा की हालत में हाजिर होता है और अपनी रातों को बिता देता है। वल्लज़ीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जतं व कयामा, मुत्तकी वो है, मोमिन वो है जो उसकी अहदियत वहदियत समदियत और रबूबियत को का इकरार सिद्ध के दिल से करे और उसके ऊपर कामिल यकीन रखे कि इस सूरज को चढ़ाने वाला वही रब्बुल आलमीन है, इस चांद को चढ़ाने वाला वही रब्बुल आलमीन है, उसके सिवा कोई नहीं। जब उसके सिवा कोई नहीं होगा तो फिर उसके दिल में तू ही तू होगा, उसके अलावा और कुछ नहीं होगा। युमिनूना बिल गैब व युकीमूना सलाता, और एक शर्त आगे भी है, व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, उसके दिए हुए रिज़्क़ को लोगों में बांटता है। यह है मोमिन की निशानी।
یہ ہے مومن کی نشانی۔ مومن وہی ہو سکتا ہے جو صرف کے دل سے اللہ کی احادیت و وحدیت و صمدیت و ربوبیت کا اقرار کرے اور توحید کے ساتھ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو یقین اور عین سمجھے۔ میرے دادا حضور حضرت محبوب ذات کہا کرتے ہیں توحید جمع عشق رسول مساوی ہے جنت۔ ارے جنت میں جانا ہے تو عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سینے میں جگہ دو۔ حضور کی ہر بات کو امن نہ صدق نہ کہو۔ حضور نے کہا نماز پڑھو نماز پڑھو، حضور نے کہا روزہ رکھو روزہ رکھو، حضور نے کہا زکات دو زکات دو، حضور نے کہا حج کرو حج کرو، حضور نے کہا کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو۔ یہ کیا ہے؟ اطاعت رسول ہے۔ قرآن کہتا ہے وہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، بس اللہ کی اطاعت اس نے کی جس نے میرے مصطفیٰ کی اطاعت کی۔ اور اس کا درجہ کیا ہے؟ اللہ کہتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اے حبیب پاک آپ فرما دیجئے، اللہ میاں سارا قرآن تو تم نے 30 بارے کہا، اب اس باری آئی تو حبیب کو کہہ دیا کہ تو کہہ دے۔ کہا سونے اب بولو موتی رولو، آپ فرما، احمد رضا کہتے ہیں آپ فرما دیجئے آپ فرما دیجئے، عشق کا ترجمہ ہے آپ فرما دیجئے۔ کچھ ترجمہ کرنے والے یہ بھی کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم کہہ دو۔ سبحان اللہ۔ قل ان کنتم تحبون اللہ، تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے پیار کرے، اللہ کی حب دل میں رکھو، اللہ کے ساتھ تم واصل ہو جاؤ۔ فتبعونی میرے محبوب کی اطاعت کرو، محبوب کہہ رہا ہے میری اطاعت کرو۔ فتبعونی یحببکم اللہ، تم اللہ کے محبوب ہو جاؤ گے۔ میں آج قصدن میں نے یہ آیا مبارکہ پڑھی، میرا خیال کچھ اور تھا اور میں آ رہا ہوں ادھر بھی چند منٹ کے لیے میں حاضری دے رہا ہوں ادھر، کہ کوئی یہ نہ کہے کہ غزنفر کے پیر کا بیٹا آیا تو خالی چلا گیا۔ نہیں، جو خطاب کرتے ان کو میں نے خطاب سکھایا اپنی گود میں بٹھا کے۔ اللہ کا محبوب بننا، اللہ کا قرب حاصل کرنا ہی عین مومن کی شان ہے۔ اگر دھوپ میں کھڑا ہو کے اللہ کا قرب ملتا ہے تو وہی بہتر ہے، اگر بارش میں کھڑے ہو کے اللہ کا قرب ملتا ہے تو وہی بہتر ہے، اگر رات کو جاگ کے اس کا قرب ملتا ہے تو وہی بہتر ہے۔ اس کا قرب ہونا سب سے بڑی بات ہے۔ وہ کہتا ہے میں تیرے بڑا قریب ہوں، 26 پارہ فرماتا ہے نحنو اقرب علی من حبل ورید، اے بندے میں تیری شارج سے بھی قریب ہوں۔ 26 پارہ میں ہی فرماتا ہے فی انفسکم افلا تفسرون، میں تمہاری جانوں میں موجود ہوں، تم مجھے ڈھونڈتے نہیں، استصفار نہیں کرتے، میری تلاش نہیں کرتے۔ وہ اسی قالب میں ہے، اسی قالب میں، اسی قالب میں، کہیں مل جائے یہ دیوانے کی وارفتگی ہے، اس کو کہاں مل جائے۔ مومن ہونا سب سے پہلے، متقی ہونا پہلی شرط ہے قرب خداوندی کے لیے، قرب رسول اللہ کے لیے، قرب آل اطہار کے لیے، قرب صحابہ کبار رضوان اللہ اجمعین کے لیے متقی ہونا بہت ضروری ہے۔ یہاں میں نے ایک چیز لکھی پڑھی مجھے، تو میں نے اس پہ یہ اصحاب سے محبت بہت ضروری ہے کیونکہ وہ در والے ہیں، آل اطہار سے محبت بہت ضروری ہے کہ وہ گھر والے ہیں، گھر والوں اور در والوں کے کو نہیں چھوڑنا، باقی ہمیں اور کسی جھگڑے میں پڑنا ہی نہیں ہے۔
सभी जन्नती, कोई इनकार ही नहीं। ला रैब फी है, जिसने चेहरा मोहम्मद देख लिया वो जन्नती। तो तुझे अबू तालिब को ये कहते हुए क्यों तकलीफ होती है कि वो जन्नती नहीं है? अरे उसके बाप को कहो ना, जिसका जिसको उसने कहा है असदिल्लाहिल खालिब असदिर रसूल कहा है, उसका नाम लेते हुए तेरे चीखे निकलती है, कहां है ईमान? हम तो मानते हैं जिस जिसने चेहरा रसूल मोहब्बत से देखा वो जन्नती है। मगर एक बात कहता चलूं, और मैं कहता हूं बांगे दहल कहता हूं, रिकॉर्ड हो रहा है, बेशक ये जाए, मेरा ये अकीदा है आले अतहार का शान बहुत बुलंद है, मेरा ये अकीदा है जनाब अबू बकर सद्दीक का शान बहुत बुलंद है, जनाब उमर फारूक का शान बहुत बुलंद है, जनाब उस्मान गरी का शान बहुत बुलंद है, अली मुर्तजा हैदर कर्रार का शान बहुत बुलंद है। हमारी जुबानें हमारे जहन छोटे हैं, ये बहुत बड़े लोग हैं, इनके बारे में बकवास मत किया करो, इनकी इज्जत करो, रसूल की तकरीम करो। कुरान कहता है सूरत फतह है शायद, वतुअज्जिरू हो वतुअक्किरू हो वतसब्बिहू बुकरतम वासीना लितुमिनू बिल्लाहि व रसूलिहि वतुअज्जिरू हो वतुअक्किरू हो वतसब्बिहू बुकरतम वासीना। सुबह मशा सुबह शाम हजूर का जिक्र करो, अल्लाह का जिक्र करो, हजूर का जिक्र करो, हजूर की आल का जिक्र करो, हजूर के अस्हाब का जिक्र करो। इस चक्कर में मत पड़े रहो फला में ये बात है फला में ये बात है, और तेरी समझ मेरी समझ से बाला बातें हैं वो, जितनी तेरा खाना है तू उस खाने में रहो। तो मोमिन की शान मुत्तकी की शान ये है कि यो मिनूना बिल गैब व युकीमू न सलाता, नमाज पढ़ता है, फमिम्मा रज़क़नहुम युन्फिकून उसके दिए रिज़्क़ को लोगों में बांटता है। अरे बांटने वालों का नाम तो ले लो, कौन कौन है? सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। मैंने ये किताबों में पढ़ा है कि सैयदना अब्दुल मुत्तलिब पकड़ पकड़ के लाते थे कि आओ मेरे दस्तरखान पे बैठो खाना खाओ, जनाब अबू तालिब पकड़ पकड़ के लाते थे आओ मेरे दस्तरखान पे बैठो खाना खाओ, मैंने आज 100 ऊंट मोहम्मद की कुर्बानी में दिया है। अब्दुल्ला की कुर्बानी पे दिया है, दिया तो उसी की कुर्बानी है ना, कुर्बानी होती है अल्लाह के लिए। हम पढ़ते हैं ना इन सलाती नुस्की माही व ममाती, सभी उसी के लिए है। करता बंदा है, हाथ बंदे को होता है, छुरी बंदे की चलती है, कुर्बानी लिल्लाह होती है, उसके लिए होती है। तो जो खिलाने वाले हैं उनका नाम तुझे लेते हुए भूल क्यों जाता है? मुझे एक बात क्या याद है कि अब्रहा नामी एक बादशाह आया और जनाब अब्दुल मनाफ के अब्दुल मुतलिब के 200 ऊंट पकड़ के ले गया। सैयदुल अरब ने अपनी वो पेटी बांधी और जहां उसने वो अपना खैमा लगाया हुआ था वहां पहुंच गए। तो लोगों ने बताया ये जी अब्दुल मुतलिब हैं, इस मक्के के सरदार हैं। उसने ताजीम तो की लेकिन पूछा क्या लेने आए हो? कुर्सी पे बैठाया, कहा क्या लेने आए? इस सरदार का एहतराम किया, काफिर ने एहतराम किया, तुम नहीं कर रहे। अब रहा जिसको कुरान बुरा कह रहा है, अलम तर कैफ फअल रब्बुका बिसहाबिल फील अलम यजल कैदहुम फी तज़लील व अरसल अलैहिम तायरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जीलिन फजअलहुम कासिबे माकूल। अब मैं कहा मौलवी और यार ना कह मेरी नात नाल कुरान ही नहीं पढ़ा गया। उसको ताजीम की, कहा मैं तो तेरे इस काबे को गिराने आया हूं,
मैं तो तेरे इस कब तू 200 ऊंट के लिए मेरे पास आ गया। कई 200 ऊंट तो बाद ही कोई, मैं अभी छोड़ देता हूं। पर बता कि तुझे ये नहीं पता कि मेरा इरादा क्या है, मैं इसको मिसमार करने आया हूं। कहा ये ऊंट मेरे हैं, इनका महाफिज मैं हूं, ये काबा तुल्ला अल्लाह का घर है, इसका महाफिज वो है। और फिर सब ने देखा कि छोटे छोटे अबाबील आए और उनके चोंचों में कंकरियां देके उस कायनात के खालिक व मालिक ने अबरहा का नेस्तो नाबूद कर दिया। उसका महमूद हाथी खाना काबा की तरफ बढ़ता नहीं था। ओ तू तो अदब नहीं कर रहा, बेअदब है। एक हाथी अदब कर रहा है खाना काबा का। मेरा मौजू कुछ और हो गया। मैंने कहा था यूमिनून बिल गैब। मैं रात भी 2-2:30 बजे तक तकरीर की, उसके बाद गया, नींद ही नहीं आई। और मैं वैसे ही यहाँ चला आया हूँ, मेरी आँख में भी लोगों से हाथ मिला मिला के अशोभ हो गया है। चलिए हो जाएगा ठीक, इसीलिए मैंने ऐनक लगा रखी है। ये मैं इसलिए खुश हुआ हूँ, अशोभ हुआ है कि मेरे दादा असदुल्लाह अल-गालिब इमाम अल-मशारिक वल-मगारिब अली इब्न अबी तालिब करम अल्लाह वजहुल करीम को भी हुआ था, और कबली वाले ने लोहा बे धन लगाया था तो ठीक हो गया था। अब यहाँ बगदाद वाला लोहा बे धन लगाएगा, ठीक हो जाएगा। ये वो है खिलाने वाले जो अल्लाह के दीन की तशहीर के लिए खिलाते हैं। मैंने बात शुरू की थी कि कोहे सिफा के ऊपर मेरे आका और मौला ने कहा कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह फला तफहलू, कह दो अल्लाह एक है और फला पा जाओ। तो अल्लाह ने हुक्म दिया महबूब को, अपने रिश्तेदारों को बुला, उनको खाना खिला, उनको खाना खिला। चाचा जान को बोला, चाचा जी मैं आज दावत करना चाहना सारे कुरेश। ओदे कोल ते आई कख नहीं सी, कहिंदे ना गरीब है, 100-100 ऊंट रोज कुर्बान करदा। कहा बेटा पकाओ, तमाम कुरैश को एक हलका, आज तुहाडे घर खाण जे पकना, अज तुसी अबू तालिब दे घर मुहम्मद मुस्तफा वल्लों खाना खाना है। ये खाना खिलाने की बात कर रहा हूं, मैं रज़क नाम के ऊपर बात कर रहा हूं। वो आए, खाना खाया, उठ के चलने गए। उन्होंने कहा मेरे भतीजे की बात सुनो, किसी ने सुनी नहीं, चले गए। ये तो मैंने कहा था कि भतीजा सुना नहीं सका, भतीजे ने तो ऐसी सुनाई कि आज तक सुनी जा रही है। बजाहिर चले गए, कहा चाचा गाली नहीं सुनी, टुर गए ने, कल फिर ना दावत पका लिए। फिर दूसरे दिन दावत पकाई गई, आए बड़ी बड़ी मुछा वाले कुरेश, बड़ी बड़ी दाढ़ियां वाले कुरेश, लंबे लंबे कुर्ते वाले कुरेश, खाना खाया, डकार मारा, चले गए। तो कहते हैं वो उसका ईमान ही कामिल नहीं था। तीसरे दिन कहा चाचा जी 2 दिन गाल नहीं सुनी इन्होंने, चलो तीसरी शुद्ध भी करने हैं। है नहीं क्या पुत्रा, तो मेरे पैसे लुवाई जाने पे, मेरे ऊंट पे सिबा कराए जाने पे। कोई मवाहे तो होंदा ते अल्लाह दे नाम ते देंदा है, को तौहीद परस्त होंदा ते अल्लाह दे नाम ते देंदा है। तीसरे दिन भी बुलाया, फिसले उठन लगे थे, अबू तालिब ने तलवार काट ली। खबरदार तुहाडे च कोई लिया कोई त्रैद होने तुम खुआंद मारा सकना उम्मीद पे कौन। पहला मेरे भतीजे की गल सुनो, अमल करो ना करो तुहाडा कसम है। पहला मेरे भतीजे की गल सुनो, आपने पैगामे तौहीद दिता किथे अबू तालिब दे वेड़े दे। गल जड़ी मैं कही सी ना अलिफ लाम मीम,
मैनू कोई पता नहीं है कि किदा ना है। मैं उन्हें कोई उच्चा बोल बोलिया तो दूजे मौलवी साहब मैं कह देंगे पी सब क्या कह गए यार रूहे मकिया मुकते आदमी की समझ कोई नहीं है किसे ना जरूर अल्लाह भी किसे ना होना है मीम भी किसे ना होना है भावें अल्लाह ही हो गए है जरूर किसी ना ने ना पता है किसे ना यासीन है यह भी पता है किसे ना है किसे ना या अय्युहल मुजम्मिल होए किसे ना या अय्युहल मुदस्सर होए किते तौहा है ना किते आयन सीन काफ गया ए मुख्तलिफ ना किसे देने हुन पता नहीं किदे नहीं जनाब इमाम हुसैन और हसन वाकया आया अंबार का मेरे से निकल गया हाँ जिसमें इमाम हसन हुसैन वाला वाकया इससे मंसूब किया जाता है। अल्लाह कहता है वही होता है इमून तुआमिन अला हुब्बिही मिस्कीनम व यतीमम बासीरा। मैंने यहाँ वो बयान नहीं करी तफसीर क्योंकि शिया वाली तफसीर है साढ़े सुनिया दे इब्ने कसीर च लिखे है इमाम जलालुद्दीन सयूती ने लिखे है जलालैन कमालैन। मैं उन बयान नहीं करना अल्लाह पसंद करता है रोटी खवान एवें अब्दुल कादर जिलानी का लंगर नहीं लगा एवें दाता का लंगर नहीं लगा एवें परिशा लतीफ का माऊबेजाद का लंगर नहीं लगा وَيُطْعِمُونَ طَعَامًا عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا। मैं मोमन की निशानियां दस रहा हूं मोमन की अजमत बयान कर रहा हूं हाल ही में उतर आ रहे हैं रब्बा नफ़ लि वले वालिदैय वले المؤمنین یوم یقوم الحساب। मैं वो दूसरी आयत पढ़ी थी मुझे याद है ये लंगर क्यों जारी ने कोई ना उस अहद वहद दे महबूब नाल प्यार कीता है जेड़ा उहदे नाल प्यार करे वह अल्लाह का महबूब बन जाता है। अस रोज नमाज पढ़ने हैं कुरान की आयत है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है रब्बना अग़फिर ली वले वालिदैया वलिल मुमिनीना यौमा यकूमुल हिसाब। अल्लाह बख्श दे मेरे वालदैन नू अल्लाह इतने मुसलमान बैठे सवाल कर रहे हैं तेरी बारगाह च हाथ फैला के गज़नफर साहब नू बख्श दे रब नग़फिर ली वले वालिदैया मेरे वालदैन नू तमाम मुसलमानों नू यौमे हिसाब वाले दिन ते आज असीं कादे लई इकट्ठे होए आ उहदे को मग़फ़रत मंगण लई। वो फरमांदा है जदों को मेरे को मंगदा है तो मैं पहले आसमान ते आके देता है भी अल्लाह दा घर मंगने भी अल्लाह को लूं आ उनको देर लगती है सतवे तू पहले ध्यान दिया ला मका तू पहले ध्यान दिया अल्लाह असी तेरी बार गाए मौजमा मुताहरा च दरखास्त कर रहे हैं कि साडा भाई साडा पीर भाई एक मेरे पीर दा मुरीद सी गज़नफर नामी मौला इस दुनिया तू पर्दा कर गया मौला ए सारे मुसलमान हाथ चुके तेरी बारगाह दुआ कर रहे हैं कि तू ओदी बख्शिश और मगफरत फरमा ओदे दरजात तू बुलंद फरमा ओदी कबर ते नूर और रहमतों दी बारिश फरमा ओदी कबर नू तहतु सरात लेके सिदरतुल मुंतहा दिखरा नूर ही नूर कर दे ओदी कबर नू हद्दे नजर तक वसी कर दे। हजूर गौसे पाक दा मनन वाला सी हजरत महबूब जात दा मनन वाला सी हजरत सकीए कामिल दे दस्ते बैत सी और ए हाथ छबियां वास्तियां नाल अब्दुल कादिर जिलानी तक जांदा है ते गौस पाक कहंदे ने कि मैं उन इधर जन्नत च कोई नहीं जाना जिधर मैं अपने मुरीद डगोरी नाल जन्नत च वार नहीं लैने। फरमांदे ने मुरीद ही ला तकफ अल्लाह रब्बी अतानी रफतन निल्तुल मनाली व अब्दुल कादिर मशहूर इस्मी व जद्दी साहिबुल ऐनुल कमाली अनल हसनी मखदा मुकामी व कदामी अला उनकुर रजाली अनल जीली मुहैयुद्दीन इस्मी व अला उमी अला रसूल जबाली मेरे झंडे पहाड़ा ते गड्ढे ने ते जेड़ा गौस दा मुरीद होवे
जेड़ा सिलसिला आलिया कादरिया जो है उन्हें वो बख्श देगा। क्यों? अल्लाह कहता है कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, जेड़ा जेड़ा अल्लाह दी रसूल दी इत्तबा करता है, नमाज पढ़ता है, रोजा रखता है, ज़कात देता है, हज की तौफीक है, हज करता है, सुबह शाम दुरूद पढ़ता है मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम ते, ओदी बख्शिश यकीनी। और जिदे दिल विच बुग़्ज़ अहले बैत है ओ भी जन्नत का ख्याल दिल चू कर दे, और जिदे दिल विच अबू बकर उमर उस्मान अली दा बुग़्ज़ है ओ भी जन्नत जान तू अपना ख्याल कर दे। हजूर दी आल नल, हजूर दे असहाब नल, हर असाबी नल, हर साबी शान वाला है। जनाब अमीर माविया भी बड़ी शान वाले ने, है कोई गल मामला उन्होंने तो उन्होंने सन, मैं तो तू कौन हाँ रौला पान वाला, यही तो मैं समझाना चाहना कि साडा हक नहीं बनता, और चाचा तो प्यो लड़ते हो ना तो पुत्र का काम तो पिछ हो जाए, लड़ते तुम्हें भरा ना पे, लिहाजा बुरा किस्से दे बारे च ख्याल न रखो। जनाब इमाम अबू हनीफा ने कुफ्फ लिसान हो तुहाड़ी जुबान ते ताला हो, ये बड़ियां ऐसे तुसीं लिखे ना तो मैं उत्थे शुरू करता है, हर लिखे हर साहबी जनती यकीनी, मगर हर एक का शान अपना अपना है। सैयदना अबू बकर सदीक का शान है कि कुरान कहता सानी हसनैन इज़हुमा फिल ग़ार, सदीक अकबर का शान अपना है, अली मुर्तज़ा का शान अपना है, आकीम सलाता वातु ज़कता वरकाउ मुर्राकीन, सैयदना उस्मान गनी का शान अपना है, तो सैयदना उमर फारूक का शान अपना है कि अल्लाह नबी दी बीवियां नू कहंदा आज उमर ने आख्या ओढ़नी लम्मियां कर लो, लिहाजा सानू तफरके च नहीं पैना चाहिए। वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफरकू, अल्लाह दी रस्सी नू फड़ी रखो, अल्लाह दी रस्सी की है, पांच टाइम मस्जिद अजान होवे नमाज पढ़न लई आ जाओ, रोजिया दा ऐलान होवे रोजे त्री रखो उन्ती रखो, हज की तौफीक है हज करो, ज़कात की तौफीक है ज़कात दो, मैं किसी बुरा कहता कायल ही नहीं, लेकिन शान शाना वाले जिन्ना जिन्ना किसी का शान है उसका एहतराम करो, अदब करो, कोई ऐसी चीज दिल च ना लियाओ। जै मैं आया सिले से मौल सार मेरी गुफ्तगू हुई है, इतने लिखे है ये साडा अजीब नवी गल बन गई है, सारे साहबा जनती हो, सारे साहबा जिन्हें रसूल वे लो जनती ने, जन्नत तो बड़ी मामूली चीज है, वो तो बहलोल दे ही फिर जन्नत, बहलोल ताबी नहीं, बहलोल साबी नहीं, और बाबा फरीद जन्नत बढ़ता फिरता है, साबी नहीं ताबी नहीं, जन्नत की डिग बड़ी शाह यार जी तुम ले फिर दे सारे, सब साहबा जन्नती है, साहबा के लिए मियार और है, जन्नत तो तेरे मेरे लिए है सारे लिए, लिखिया पढ़िया मैं थोड़ी मसीत आके मस्जिद गौसिया च, मैं नमाज के बाद मौलवी साहब पूछा मैं क्या मस्जिद गौसिया है, ते मस्जिद गौसिया च बहन वाले हो हजूर गौसे पाक दे मनन वाले हो, मुहब्बत करो अहले बैत नाल, मुहब्बत करो असहाब अकबर रिजवान अल्लाह अजमैन नाल, यही असल ईमान जे मसलक हक का अहले सुन्नत वल जमात, यही जे इमाम अबू हनीफा दा मसलक है जे जिन्हां ते असीं मुकल्लद आ, जनाब अहमद रजा दा मसलक है जे किसे ने बुरा नहीं कहना, वमा अलैना इल्ला अल बलाग अल मुबीन।